करता है आप खारिज होंगे। चलो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। जिस भाई ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे। आज हम बहाव नगर के जू के अंदर आए हैं। के लिए प्यारे माशाल्लाह जानवर है और आपको सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं। देखें बाहर जू का दरवाज़ा जो सा ये एंट्री दे, बाकी टिकट दे कर आगे जाते हैं सब लोग। हमने दे दी पहले। ये गाइस हम अंदर आ चुके हैं जू के अंदर। आपको सारा सीन दिखाते हैं अंदर का। और इधर क्या क्या दरख्त आपको पता ही है कि इस जगह पे जू के अंदर दरख्त ज़्यादा होते हैं, बाकी झूले हैं बच्चों के लिए। इधर पानी का इंतज़ाम किया है। इधर देखें तो माशाल्लाह गाइस हम सबसे पहले बतखें देखते हैं। क्या बात है यार, माशाल्लाह बहुत प्यारी हैं। और इनके बेबी भी है यार, वो हो क्या बात है। ये तो बेबी जाफा भाई जिस तरह जाफा भाई ने पहले ली थी उस तरह की बेबी है माशाल्लाह। इनकी इन्फॉर्मेशन ये लिखी, खुराक वगैरह इनकी जो भी है ना, ये देखे सारी इधर लिखी है। रशियन डक। और ये पानी का इंतज़ाम है, इधर पानी के ऊपर इंजॉय करते हैं। और अब चलते हैं हम दूसरी चीज़ों के पास। अब हम जाएंगे इधर बंदर बंदर यार, हर चीज़ है और आपको सब दिखाते हैं। बहुत मज़ा आएगा यार हमें आज। गाइस हम इस जगह पे आए हैं, ये भाई बता रहे हैं कि इधर पहले शेर था। गाइस हम इसके पास आ चुके हैं, पता नहीं क्या चीज़ है यार, मुझे तो मुर्गा लग रहा है। नहीं ये देखते हैं, इन्फॉर्मेशन सारी ऊपर लिखी हुई है। ये देखें सारी जो खुराक है बस सारी लिखी है। बाकी इनका खुड्डे बहुत प्यारे माशाल्लाह। ये देखें कितना खुड्डा है इनका सारा माशाल्लाह, कितने बड़े। हर जानवर के बाद इतना रहता है। गाइस हम आ चुके हैं, हमने जानवर तो देख लिया और आपको डिश वगैरह दिखाते हैं। काला रिच बहुत प्यारा है, वो अंदर ना चल गया हो यार। हम उनके खुड्डे के पास जाते हैं। इनके मास्टर जौन से हमारे मास्टर के, इनके मेरे मास्टर के कुछ भी नहीं है। ये देखिए सारे इनकी खुराक है। और वो देखे रिच खड़ी आपको नज़दीक से दिखाते हैं। और ये चिड़ा कर जो वो देखे मस्ती कर रहा है। क्या बात है, मस्ती कर रहा है जी, मस्ती फुल। ये दो होंगे मेरे ख्याल से। और रुक जा भाई, रुक जा यार, इधर मुकर है। वो कह रहा है वीडियो बना, मेरी वीडियो बहुत प्यारी वीडियो आ रही है मेरी। दूसरा क्या है तुम्हारे साथ का? हेलो क्या बात है, क्या बात है। एक और इस तरह की, सिर्फ एक और। ये देखें गाइस कितना प्यारा यार माशाल्लाह, एंजॉय कर रहा है। क्या बात है यार, मजा करा दिया इसने तो। जुबान देखें किसने इसकी। ओ आजा यार आजा बाइड। वो कह रहा ठीक है मैं आ रहा हूँ। नाराज तो नहीं हो गए? नहीं वो कह रहा है मैं खुश हूँ। A few moments later. हम जा रहे हैं पिंग लेने। हाँ जी गाइस मज़ा आ गया यार जो लेके। मेरा ज़्यादा वक्त इस करके लिए नहीं गया हमसे। तो अब हम चलते हैं बांदरों के पास। अब बांदर आपको दिखाते हैं क्या क्या सीन हो रहा है बांदरों का उधर। गाइस अब हम बांदरों के पास आ चुके हैं। ये देखें तमाशे चेक करने हैं आपने बस इनके। वो देखें वो लड़ने लगे हैं। ये देखें बैठा है इधर। हाँ जी आजा आजा। नहीं वो कह रहे मैंने नहीं आना। ये देखें बाकी ऊपर बैठे हैं। असल बांदर की निशानी वो बैठे हैं ऊपर। ये देखें एंजॉय करने, वो देख सकते हैं कितनी एंजॉय कर रहे हैं इधर। और जो चीज़ इनके डालते हैं वो सब मतलब केले वगैरह, जो आपको पता है केले वगैरह शॉप से खाते हैं। ये सारे केले वगैरह खा रहे हैं, एंजॉय। लड़ाई भी करते हैं ज़्यादातर। लड़ाई इनका जो सा ये घर होता है जब सर्दियाँ हो तो तब वो वाला घर होता है इनका। ये देख सकते हैं आप, ये घर है सारा इनका। अंदर तक साथ को अंदर चल जाते हैं और फिर बाद जब दोपहर को बाहर, क्योंकि सब जो से बदजू में आते हैं जो लोग, वो आके इनको खुराक डाल देते हैं। केले हो गए, सेब हो गए और फुल इंजॉय। सिगरेटें डाल देते हैं लोग इसे। कैप्टन महंगी है फिलहाल तो अभी, वैसे इंजॉय करते हैं लोग इसे। हम दूसरे जानवर के पास आ चुके हैं। ये इनकी डिटेल आपको पहले, सबसे पहले डिटेल देते हैं आपको इनकी।
ये देखिए सारी डिटेल इनकी इधर है। और ये जानवर देखें माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। और ये बाजरा बुजरा इनके पास खुराक होती है और इनका खुडे भी होते हैं, पानी पीने का हर इंतजाम है इधर माशाल्लाह। गाइस हम इनके पास आ चुके हैं, आपके पास इन्फॉर्मेशन देते हैं इनकी। ये देखें सब खुराक के बारे सब लिखा है, हम इनके पास चलते हैं। ये देखें एंजॉय कर रहे हैं। चार ही है मेरे ख्याल से, अंदर भी नहीं अंदर है, वो अंदर है वो तो क्या बात है। बड़ा प्यारा नज़ारा यार माशाल्लाह इनका। ये भी जाएगा अब देखना। क्या बात है। तीसरा अबे चला जाके जुत्ती तो नहीं जा रहा है तीसरा, वो कह रहा है अभी नहीं जाना, मैंने एंजॉय कर रहा है वो भी नीचे। वीडियो में लग रही ये देखें गाइस कितने प्यारे हैं। हाय हाय बिग फैन। थैंक फॉर। क्या हाल चाल है? शादी व्लॉग को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन करो। हाँ जी फैन है जी मेरे, बेसमान फैन। बहुत अच्छी ये भी एंजॉय करने आया जू के अंदर। ये देख आजा, एक और फैन आ गया मेरा। गाइस अब हम आ चुके हैं हिरन के पास, आपको तफसील बताते हैं कि क्या नाम है, काला हिरन। इनकी साइज देख सकते हैं, डिटेल इनके क्या क्या चीज़ खाते हैं। वे देखें माशाल्लाह कितने प्यारे इनको यार, आपको शायद नज़र आती हो। ये देखिए बच्चे हैं ज़्यादातर, कितने प्यारे माशाल्लाह खा रहे हैं। आ रहा होगा नज़र माशाल्लाह, बहुत प्यारी हैं यार, घास खा रही हैं पट्ठे मेरे ख्याल से। और बाकी इनके वो घर है साथ, जिस तरह हमारा घर होता है उस तरह का घर है इनका सारा। और पानी का इंतज़ाम भी किया होगा कटोरे इसके, इधर सारा इंतज़ाम किया होगा इंशाल्लाह इन्होंने। और माशाल्लाह बहुत प्यारे अंदर जानवर हमने देखे हैं और आपको और दिखाते हैं जानवर। गाइस अब हम दूसरे चीतल हिरन के पास आ चुके हैं, ये इनकी तफसील है। वो देखें माशाल्लाह कितने चीतल, इसका नाम है हीरो, चीते जैसी लगती हैं, आपको शायद नज़र आ रही हो। ये दूर ही बहुत होते हैं, इनका जंगल जो बहुत बड़ा होता है ना, इसका अगर नज़र ही नहीं आती ये भी, और शायद आपको नज़र आ रही हो। तो हम दूसरे जानवर के पास आए, हिरन है ये देखें। और ये मेरे ख्याल से नील का है, ये जो हिरन के साथ खड़ी है। और एक नील का वो रही, देखिए माशाल्लाह कितने प्यारे। इनकी खुराक भी, ये जानवर या नील का मतलब गाय है ये भी एक किस्म की। और ये खुराक इनकी बहुत जैसे घास होती है, पट्ठे वगैरह होते हैं। ये देखिए हिरन है, देखिए माशाल्लाह कितनी बड़ी हिरन है यार। ये फुल है मेरे ख्याल से, बाकी ये बच्चे हैं इसके। और ये देखें नील का, देखें कितनी इंजॉय कर रही है इधर। अब हम चलते हैं दूसरे जानवरों के पास। ये जानवर अब नज़र आया हमें, ये देखें अब नज़र आई। वो देखो डर गए ना, जिधर करो सब डर जाती है। अब हम चलते हैं आगे, हम मोर के पास आ चुके हैं, इनकी इंफॉर्मेशन है सारी। अब हम देखते हैं मोर, माशाल्लाह कितने प्यारे हैं यार मोर है, क्या बात है। पर खिलाड़ दे यार, ये देखिए माशाल्लाह ये भी प्यारे वाइट है। और बोल रहे हैं, क्या बोल रहा है, नहीं बोल रहा जी वो माशाल्लाह इंजॉय कर रहे हैं फुल इधर। इनका घर जो से जिस तरह पहले घर होते हैं उस तरह इनके घर है, और सब इंजॉय करते हैं इधर। ये देखिए पल खिलाड़ेगा तो फिर मज़ा आएगा। नीचे आ गए यार, सब नीचे आ गए यार, पल खिलाड़े तो फिर मज़ा आएगा यार, बड़े पैर लगते हैं ये पल खिलाड़े। ये देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा नज़ारा है इनका, मज़ा आ गया अल्लाह का। ये देखिए गाइस हम दूसरे मोड़ के पास आ चुके हैं। ये देखिए माशाल्लाह कितने प्यारे वाइट में जोड़ा है मेरे ख्याल से, माशाल्लाह इतने प्यारे ताज। और ये एक वो बैठा खड़ा ये, और बाकी इनका कमरा जो है अंदर, और ये छत है इनके ऊपर जाके एंजॉय करें इधर। और ये पानी का इंतजाम खुराक खा रहे हैं माशाल्लाह यार, बहुत प्यारे लगते हैं मुझे। तो मुझे ज़्यादातर जिनसे पर लगते हैं ना, जिनसे मोर वो अच्छे बोल लगते हैं वाइट, और मज़ा आ जाता है यार। अब चलते हैं हम दूसरे जानवर के पास। ये देखें गाइस माशाल्लाह हम दूसरे जानवर के पास आ चुके हैं। देखिए बतखें देखें माशाल्लाह कितनी प्यारी है। और ये देखें माशाल्लाह कितनी प्यारी बतखें, पता नहीं मेल है कि फीमेल है। और बाकी ये देखें माशाल्लाह कितनी इंजॉय कर रहे हैं इधर। और ये मोर भी सारे इकट्ठे ही हैं, और वो भी देखें ना जानवर, मोर आपको नज़र आ रहा होगा, वो भी सारे माशाल्लाह इकट्ठे हैं इधर, और फुल इंजॉय करते हैं इधर। हर टाइम पानी इधर होता है। ये देखें ये वाइट मोर माशाल्लाह। गाइस जब आपको डिटेल बताते हैं इनकी, ये देखें डिटेल लिखी हुई, क्या क्या चीज़ खाते हैं और क्या क्या माहौल है इधर, आपको सब दिखाते हैं। ये देखें माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। वो मोर एक दो ऊपर बैठ के बाकी एंजॉय कर रहे हैं इधर। इनका भी घर है, पता नहीं कौन कौन घर है, पता नहीं क्या है बताया इनका, एंजॉय कर रहे हैं माशाल्लाह इधर। ये देखें रंग देखें माशाल्लाह, कुदरत चेक करें माशाल्लाह। ये बोल रहा है हाँ जी ठीक हो गए खूबसूरत आ रहे हो खूबसूरत।
गाइस अब ये देखो है क्या बात है, ऊपर से आया गाइस। और के पानी से होते हैं पर खिलाड़ दे मजा आ जाए ना। रुक जा, ब्रेक लगा ले, रुक जा, नहीं वो करा, जाओ भाई। हमने अपने जू का तो सारा विजिट कर लिया है। एक तो जानवर शायद है कि वो देखते हैं और आपको बताते हैं कि ये उनसे इधर बॉर्डर लाइन लगी हुई है। ये आपको लोग गिल्ली शायद नज़र आ रही हो, गिल्ली उनसे ये बाकी वॉशरूम का इतना इंतजाम है। और फिर माशाल्लाह में बहुत मज़ा आया है इधर। और हम चलते हैं, आपको जो जानवर हमारे रह गए हैं वो आपको सारे जानवर दिखाते हैं जो से हमारे रह गए हैं। बाकी तो हमने देख लिया, आपको दिखाया, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन भी दिखाई उनकी। तो अब हम चलते हैं, जो से हमारे जानवर रह गए उनके पास चलते हैं, अब देखते हैं उनको। जब हम काठे तोतों के पास आ चुके हैं तो देखें माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। गाने वाले बोलते हैं मिठू, मैं मिठू चुरी खानी। देखें माशाल्लाह कितने प्यारे, उनका बेबी भी है, बच्चा भी है। ये देखें ये बच्चे इनके माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं। और तितर है मेरे ख्याल से इनके साथ, माशाल्लाह बहुत प्यारे तितर है। इनका आंडे उंडे का क्या हिसाब था होता वो देखते हैं इनका। मेरे ख्याल से वो कुज्जा वगैरह लगाया हो, जो सा बड़ा कुज्जा होता है वो लगाया हो तो अच्छी बात है। ये देखो इनका लगाया होगा, इनका इंतजाम होगा इनका। थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा और मेरी पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। हमें जू में जाके बहुत मज़ा आया। अगले ब्लॉग में मिलेंगे इंशाल्लाह। खुदा हाफिज़।